नमस्कार, मैं संगीता आप सभी भाई बहनों का स्वागत करती हूँ जीवन चैनल पे। अभी के समय में बहुत सारे लोगों को कफ जम जाता है, वो बाहर नहीं निकल पाता है और सांस लेने में दिक्कत भी हो रही है, यानी कि नाक भी सूखा रहता है, जिसके कारण वो सांस ठीक से नहीं ले पाते हैं। और अभी अगर सांस नहीं ठीक से ले पाएँ, कफ भीतर जमा हो तो इससे बहुत सारी समस्याएं हो जाती है और इसे ठीक करना बहुत ही आवश्यक है। और इसमें कोई भी व्यक्ति हो सकता है, कोई स्वस्थ व्यक्ति को भी ऐसा हो सकता है और किसी ऐसे व्यक्ति को भी हो सकता है जो कि कोरोना से पॉजिटिव है, या फिर कोई ऐसे व्यक्ति को भी हो सकता है जो कि कोरोना से ठीक हो रहे होंगे। तो चलिए आज हम जानते हैं कि इसे ठीक कैसे किया जाए। इसे ठीक करना बहुत ही आवश्यक है ताकि आप स्वस्थ रह सकें। तो आज मैं इसी के लिए 4 उपाय बताऊंगी, उसे अपनाकर आप बिल्कुल स्वस्थ हो सकते हैं और इसे कोई भी कर सकता है। तो चलिए जानते हैं कि वो कौन कौन से उपाय हैं। पहला है पानी अधिक से अधिक पीना। इस समय में आवश्यक है कि पानी की कमी ना होने पाए, क्योंकि हमारे शरीर में अधिक से अधिक पानी होता है और जब हम पानी कम पीते हैं तो इससे हमारे सभी अंगों को पानी भरपूर मात्रा में नहीं मिल पाती है और फिर हर जगह सूखापन आने लगता है। तो इससे सांस पर भी असर पड़ता है। तो इसीलिए पानी की कमी बिल्कुल ना होने दें और हल्का गर्म पानी ज़रूर सेवन करें और जितनी आवश्यकता हो उतना ज़रूर पीना चाहिए। एक तो ये हो गया पानी अधिक पीना। दूसरा है स्टीम लेना। आप स्टीम प्रत्येक दिन लें, इससे आपको जो भीतर कफ जमा हुआ है वो आसानी से निकल जाएगा। और चाहे तो आप पानी में थोड़ी सी अजवाइन भी मिला सकते हैं और फिर उसका आप स्टीम लें, इससे बहुत फ़ायदा मिलता है। आप इसे कर ही सकते हैं। तीसरा है नाक में तेल डालना, या चाहे तो आप देसी घी भी डाल सकते हैं। रात में सोते समय में हल्का गरम कर लें, चाहे वो देसी घी हो या फिर सरसों का तेल हो। हल्का गरम करके और 2-2 बूंद दोनों नाकों में आप डाल सकते हैं। इसे डालने के लिए आप चाहें तो ड्रॉपर से डाल सकते हैं या फिर चाहे तो रुई को तेल में पूरा डुबोकर और उसे अच्छी तरह से ऐसे गर्दन करके पीछे लटका के थोड़ा दोनों नाक में 2-2 बूंद नाक में तेल डाल सकते हैं या घी डाल सकते हैं। इससे आपके नाक भी नहीं सूखेंगे और सांस लेने में दिक्कत भी नहीं आएगी। इसके बाद का पॉइंट आता है गार्गिल करना। गर्म पानी में थोड़ा सा नमक मिलाकर आप प्रत्येक दिन गार्गिल अवश्य करें। तो ये आपको बहुत ही मदद करेगा। ये सारी की सारी बातें, आपके कफ भी निकल जाएंगे और आपके नाक भी नहीं सूखेंगे और आप सांस भी अच्छी तरह से ले पाएंगे। और इसके साथ ही आप थोड़ा खान पान का ध्यान रखें, सलाद अधिक से अधिक खाएं, फलों का सेवन करें, थोड़ी सी गहरी सांसें लें, फिर देखिए कि आप कैसे इस वायरस से बचे रहेंगे। और अगर ये कोरोना हो भी गया है तो आप इससे भी बहुत ही आसानी से निकल जाएंगे। तो बस ये छोटी छोटी बातें हैं और आपको हॉस्पिटल जाने की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी। आप घर में ही बिल्कुल स्वस्थ हो जाएंगे। तो इसे अपनाएं और स्वस्थ रहें। धन्यवाद।